हेलो गाइस, तो गाइस फिर से आप सभी का नई धमाकेदार इंडियन फूड ईटिंग वीडियो में स्वागत है। तो गाइस आज मैं लेके आया हूँ यहाँ पे सहजना की फली और यहाँ पे दोस्तों बैगन फ्राई, ढेर सारी है रोटी दोस्तों, साथ में है स्नैक्स, सैलेड में यहाँ पे टमाटर, बिलायती गाजर और मिर्ची, यहाँ पे दोस्तों अरोड़ा की लेमन, साथ में यहाँ पे ऑरेंज जूस, साथ में यहाँ पे बूंदी का रायता। तो गाइस ये हमारा आज का प्लेटर मेरा पसंद आया तो दोस्तों प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट करना, शेयर करना और ऐसी बढ़िया बढ़िया ईटिंग वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। जय हिंद बोलना यहाँ पे। फर्स्ट बिग बाइट दोस्तों आपके नाम। फली चूसने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है दोस्तों।
तो गाइस डन, मज़ा आ गया सच में, बहुत ज़्यादा टेस्टी थी आज का ब्लटर। लेकिन अगर आपको टेस्टी लगा और अच्छा लगा दोस्तों प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। तो गाइस मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।